بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والأئمة المعصومين عليهم السلام الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة الدائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود قاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المولى الحق بالحق مولانا مولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد ثم الصلاة على وليه وزيره وأمينه والأشرف الإطرة وذرية باب الحكمة سيد الوسيئين أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب غالب كل غالب مطلوب كل طالب إمام المشارق والمغارب فاتح باب خیبر خاتل مرحب وانتر والد شبیر و شبر فشانه ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عبادۃ الثقلین ثم الصلاۃ علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ الکریم وہو اصدق الصادقین وقوله الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم علی بذکر اللہ تطمئن القلوب صلوات بھیج دے محمد والے مجالس خمسہ میں رحمت اور دعا کے عنوان سے گفتگو جاری و ساری رہی چہ جا کے یہ موضوع خود اتنا وسیع ہے کہ کسی بھی ایک دعا کو لے لیا جائے تو بڑے آسانی کے ساتھ پانچ دس مجلسیں پڑھی جا سکتی اس لیے کہ دعا میں دستور زندگی بھی ہے دعا فقط طلب نہیں ہے طلب فقط ہمارا ذہن رزق دولت اہل بیت نے دعاؤں میں فقط اتنا رکھا ہوتا تو فقط دعا کے پیچھے پڑے رہتے ہم لوگ یہ کیونکہ اس میں دولت ہے اس کے اندر لیکن دعاؤں میں زندگی کے لیے جتنی چیزوں کی ضرورت ہے دعاؤں میں وہ سب چیزیں رکھی ہیں تو لہذا ظاہر سی بات ہے جن دعاؤں میں کامل زندگی موجود ہو زندگی کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہو اس سب چیزوں کو طلب کیا ہو معصومین نے اور کیسے طلب کرنا ہے کون سی چیز پہلے اور کون سی چیز بعد ظاہر سی بات ہے ایک بڑا موضوع ہے یہ ویسے ایک صرف تمہید میں تاکہ میں پھر اپنے موضوع کی طرف چلتا ہوں ایک صلوات ارشاد فرما دے محمد والے دعا عنوان نہیں ہے لیکن دعا سے ہٹ کے بھی نہیں ہوں آج اطمینان اور سکون کے سلسلے میں گفتگو ہوگی جیسے مثلا آپ نے کہا مولانا سے کہنا ذرا دعا کر دیں بعد میں آپ فون کے مجلس کے بعد فون کر کے پوچھتے ہو مولانا سے کہا تھا تم نے کہا بھائی سچ بتاؤ کہا ہم نے مولانا سے دعا کیا انہوں نے اما یجیبو پڑھایا اطمینان ہوا دعا ہو گئی اطمینان ہوا یعنی کتنا یقین ہے کہ اس دعا کا رزلٹ ملنا ہی ہے
यानी दुआ पे भरोसा। लेकिन ये दुआ उनवान दुआ नहीं है, मैं दुआ से हटा भी नहीं हूँ, लेकिन बात आज इत्मीनान और सुकून की पेश करनी है, इधर उधर ना हो जाइए, मुतवज्जे रहें मुकम्मल। दुआ करा देना, ठीक है दुआ हो गई, मुतमईन हो गया और इत्मीनान मिल गया। बस औकात ये जुमला भी कहते सुकून मिल गया, सुकून अलग चीज़ है, इत्मीनान अलग चीज़ है। लेकिन बहर कह अभी वहाँ नहीं आया, थोड़ा सा तमहीद में एक दो बात ताकि दुआ से मरबूत हो जाऊँ। दुआओं में जितने मासूमीन ने जितनी दुआएं हैं आगाज तौहीद से है, दुआओं का आगाज तौहीद से है, तारीफ से है, मदहो सनाए परवरदिगार है। तकरीबन आप देखें बैठ के आगाज मदहे परवरदिगार से। ये जो हम नमाज पढ़ते हैं ये खुद कामिल एक दुआ है। हम कहते सूरा पढ़ रहे थे, मैं कहता सूरा नहीं आपने दुआ पढ़ा है, गलत नहीं, आप उसे गलत नहीं साबित कर सकते इस बात को जो मैं अभी पेश कर रहा हूं। अगर आप कहें मैंने सूरा पढ़ा, अगर मैं कहूं गलत नहीं कि आपने सूरा ही पढ़ा, मैं कहूं ने सूरा भी पढ़ा दुआ भी पिया आपने, गलत नहीं है। लेकिन आगाज तारीफ से है, तौहीद से है। हमारे जिंदगी में वो दस्तूर में है जिससे कोई खास चीज निकालनी होती है आगाज तारीफ से करते हैं, इससे कोई बच नहीं सकता, इस दस्तूर से कोई हट नहीं सकता। निकालना है आपसे पैसा, मुझे फोन उठाऊंगा, सलाम अलैकुम कैसे हैं आप, काफी तस्करा होते रहता भाई आपका तो माशाल्लाह बहुत महा इंसान आप, अल्लाह करे दुनिया में ऐसे 5-10 लोग और पैदा हो जाएं। आप बुरा ना मानिए, दस्तूर है। अब ये भी आप जहन से निकाल दीजिए, ये फकत गरीब काम करते हैं, खरबपति भी ये काम करता है। इसलिए कि खरबपति को मिलियन पति की जरूरत है। अरे कहाँ मैं ले आया, ये जो आप सोचते हो ये मांगने वाले, कौन दुनिया में नहीं मांगता? कुछ मांगने वाले दिखाई देते हैं, कुछ मांगने वाले दिखाई नहीं देते। कोई गली में आके मांग लेता है, कोई सामने आके मांग लेता है, कोई घर में बिस्तर पे सोते सोते मांग लेता है, कोई ऑफिस के दिन के उजाले में जाके मांगता है, कोई ऑफिस के कलवत में अंदर जाके मांगता है। अक्सर पकड़े जाते हैं छोटे मांगने वाले, बड़े वाले, बड़े मांगने वाले मीडिया में नहीं आते, वो बड़े बड़े काम बड़े टेक्निक से निकाल ले जाते हैं, उसे कहते हैं बड़े लोग हैं। मांगते सब हैं, अदब से मिंबर पे हूँ, जिम्मेदारी है, कोई ये नहीं कह सकता मैं नहीं मांगता हूँ। मिलियन पति भी जब काम शुरू करता है तो वो भी लोन लेने खड़े रहता है, वो भी 100 रास्ते निकालता है, पैसा है अभी नहीं है मेरे पास, बैंक में है, अब मैं मांगूंगा आपसे कुछ नहीं, आज संडे आ गया और मजदूर को मुझे देना है, लाइए। यानी इस मांगने वाली कैफियत से इंसान बच नहीं सकता। लेकिन तरीका क्या है, अस्सलाम वालेकुम क्या कहना, चाय वाय पिलाएंगे कि नहीं, आप अंदर दाखिल हो गए, चाय पीते पीते तारीफ की, होते होते इतनी तारीफ, क्या किधर वो आपने कब्रिस्तान बना दिया, अब जो भी किया उसने वो तारीफ सामने लाएंगे, आपने घर बना दिया, वो कर दिया, शादी करा दी, सब करने के बाद कहेंगे कह रहे नहीं वो सब मौला की तौफीक है। अब सामने वाला भी इनके सारी में अब वो ठंडा होते जा रहा है बहुत, अब तकवा और परहेजगारी सामने आ रही, और जैसे ही गर्म रहता ना आदमी तकवे में, बस सामने वाला हथौड़ा चढ़ा देता है और कहना बस मैं भी आ गया कि मांगो तो ज़र्फ़ वाले के पास मांगो, आपसे बड़ा ज़र्फ़ किसी का नहीं। अब आदमी करे तो क्या, इतनी लंबी तारीफ सुन चुका है, क्या बताइए बताइए क्या करना है, बोले कुछ नहीं 50,000 चाहिए। अब कह भी नहीं सकता कि नहीं है, इसलिए कि अभी बताया था अल्लाह का फजल है, बरकतें हो रही हैं, अब देना नहीं देने की बहस पर नहीं जा रहा हूँ। कोई भी आदमी निकालना चाहता है तो सीधे नहीं निकालता है, भाई सलाम अलैकुम मैं आपके पास आया 50,000 दीजिए, एक आदमी हाथ नहीं उठा सकता, शायद 100 में 1% आदमी हो, वो भी किसी दोस्त से ही इस जरूरत से कहता, वरना ये भी नहीं करता है, तारीफ करता है, भाई पिछले बार तो मैंने वापस कर दिया था, यकीन रख के दे, इतने सब पुल बांधने के बाद मांगता है। और वही चीज हम जब नमाज में खड़े होते हैं, अलहम का सूरा क्या है, पूरी तारीफ में है, लेकिन बीच में फिर वही चीज वही हरकत जो अभी मैंने पेश की, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम शुरू तेरे नाम से करता हूं, तेरे बगैर तो मैं कुछ करता ही नहीं,
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन क्या कहना, तमाम तारीफें तो तेरी है, तू रहमान भी है। क्या मतलब है, तू तो वो है, तो अपने नमाजियों को तो देता ही है, बेनमाजियों को भी देता है। इसका तर्जुमा यही है, आप कहीं इधर उधर ना जाएं। रहमान का मतलब क्या है, सबके लिए। बारिश क्या खाली नमाजियों के घर पर पड़ती है, हाँ क्या रोजा रखने वालों ही के पास ऑक्सीजन आता है, कि बोरवेल उसी के पानी डालने में आती है जो नमाज पढ़ता है, ऐसा कुछ नहीं है। उसका रहम जो है सबके लिए सिवा है, लेकिन बाद में रहीम भी है। कैसे वाजे करूं रहमान और रहीम को, रहमान सबके लिए, रहीम अपने खास के लिए। रहमान और रहीम को समझना सिर्फ एक छोटी सी दुकान से समझ ले, टमाटर 2 रुपए हो गया, अरे गैरे सब खड़े हुए, निकालता डालता बेचता है, आप चले गए, अरे आप करे यार जल्दी जाना, सबको भेजे जा रहा है, आप टेंशन में आ गए, बताओ सब जा रहे मेरे सामने और दोस्ती का भरम भरता है और मुझे दे नहीं रहा है। और जब थोड़ा सा अकलवत हुई, बोले यार थोड़ा सा सब्र नहीं करता, देख रहे हो क्या हालत है टमाटर की, सब ऐसे वैसे थोड़ी डाल देता, रुक अब वो चुन चुन के डाला, नहीं समझे मैं कहां गया। रहमान जो मांगो दे देता है, रहीम वही देता है जो देने चाहिए मोमिन को, खास रहम करता है अपने बंदों से, जो देता है खजाना कभी खत्म नहीं होता। रहमान में मोमिन भी शामिल है, मगर रहीम में जालिम शामिल नहीं है, गैर शामिल नहीं है। तारीफ हुई, तारीफ का फूल है क्या कहना, तू तो मुझे गैर को भी देता है, अभी तारीफ चल रही है, अभी क्या मांग नहीं रहा है, तमाम तारीफें तेरी, तू रहमान भी है और क्या कहना, तू तो मेरा भी है स्पेशल, अभी डिमांड नहीं है। अर रहमान मालिक यौमिद्दीन, दुनिया तो अपनी जगह, यहाँ का तो है ही, वहां का तो तू ही है, यहाँ तो कुछ मालिक मिल भी जाते हैं, नहीं समझे, वहां कुछ मिलने वाले, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, पलट के बाप भी नहीं देखेगा बेटे को, सब नफ्सा, तू वहां का मालिक है। इया का अब आ गया मैटर पे, इया का ना बुदू, बस तेरी ही करता हूं तारीफ, यानी तेरी इबादत करता हूं, इधर उधर की इबादतें नहीं करता, है ना सूरह यासीन में, अल्लाह माहद इलैकुम या बनी आदम अल्लाह ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव मुबीन, ऐ बनी आदम, ऐ आदम की औलाद, हमने तुम्हें अहद लिया है कि तुम शैतान की इबादत नहीं करना, अल्लाह ताबुदु शैतान, शैतान की इबादत नहीं करना, उसी बात को यहां आके कर, मैं इधर उधर की नहीं करता इबादत, इया का नाबुदु, तेरी ही इबादत करता हूं। यानी ये तारीफ जो होता ना आशिक और माशूक के बीच में तारीफ में, भाई मुझे तो तेरे अलावा कोई अच्छा लगता ही नहीं है, मैं तो जब गुन गाता हूं तेरे ही गाता हूं, वही बात है इसके अंदर, इया का नाबुदु, मैं इधर उधर की इबादत नहीं करता, तेरी ही इबादत करता हूं। जैसे ही यहां तक तारीफ हुई ना, वइया कनस्तईन, किसी गैर से नहीं मांगता, इतनी देर वो जो पूरे तारीफ के पुल लेके आया, अब सही मैटर पे आ गया, वइया कनस्तईन, मैं तो तुझे ही से मांगता हूं। अब खुदा कहता क्या चाहिए, अब वहीं से पूरी बातें हैं, एहदिना सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते की हिदायत फरमा दे। लेकिन हमारे यहाँ दोनों तर्जुमे हैं, दोनों चीज़ें अपने जगह साबित हैं, सीधे रास्ते की हिदायत कर दे और सीधे रास्ते पर कायम रख, दोनों सही हैं। कायम रख उसके लिए जो बामल है, जो ट्रैक पे है, जो रास्ते पे है, जो सच्चा है, जो नेक है, उसके लिए जो मैं हूं उस पर बाकी रख, और सीधा रास्ता उसके लिए जो अभी तक रास्ते पे आया नहीं, ना सच्चाई के, ना नमाज के, ना रोजे के, खुदाया अमल के राह पे मुझे लगा दे। अब वही बातें हो गई, दुआएं अनाम था अलैहिम, नेमतें वगैरह सब मानता है। आई बात अजीज़, दुआ है नमाज, कामिल दुआ है, जिंदगी है नमाज, दस्तूरी जिंदगी है नमाज। जिस दिन नमाज की मारिफत हासिल कर ले आदमी, नमाज से महरूम नहीं रहेगा। इसलिए कि नमाज दुआ भी है, जिंदगी भी है, जीना भी है, मरना भी है। अरे मौलाना जीना मरना, हाँ जब मासूम से पूछा गया ये दो सजदों का मकसद क्या है,
अब बहुत अच्छा सवाल है उसका, शायद उसके जहन में हमारी जैसी कोई बात रही होगी, जब पहले सजदे में सुबहान रब्बिल आला कहा तो फिर और एक बार जाके कहने की क्या जरूरत, यह लिख दिया होता एक ही सजदे में तीन बार बोल के पांच बार भी बोल लेता। नहीं समझे आप भाई, दोनों सजदे में बात एक थी तो दो बार क्यों, एक ही सजदे में दो बार बोल लेते। कहा ना, अलग अलग बार आओ, एक बार आओ वही बोलो, फिर दोबारा आओ वही बोलो। ये वही बात हुई, शायर तो बहुत पढ़ते हैं, हर शेर का तकरार नहीं कराते आप, लेकिन जो शेर दिल पे भा जाए, जो सबसे टॉप का हो, कहते फिर से पढ़िए। अल्लाह को सजदा इतना ज्यादा पसंद है नमाज में, कहता तेरी इबादत तो सब अपने जगह, मगर क्या कहना ये जो सजदा है ना मुझे बहुत पसंद है, एक बार और पढ़े। और ये भी यूं ही नहीं, मासूम ने इसके बारे में गुफ्तगू तशरी की, इसकी वजाहत की कि ये दो सजदे जिंदगी और मौत है, लेकिन हमारा स्पीड 100 की होती है, इस वजह से हम समझ नहीं पाते। सुभान रब्बिल अज़ीम, अल्लाह अकबर, सलाम अलैका अब्दुल पाक। इतनी जल्दी अगर अपने नशिस्तों में आदमी रखे तो गुनाह से बच जाए। नहीं समझे, मैं इशारा दे गया। इतनी तेजी जो नमाज में हम लोग करते हैं, अगर अपने नशिस्तों में, बैठक में, फोन में, तो माशाल्लाह गर्म हो जाता फोन कान से ज्यादा, ज्यादा वक्त आदमी सर्व करता है। दोनों सजदे जिंदगी और मौत। इमाम ने कहा पहले सजदे का मतलब, साहिबान इल्म मुझे माफ करें, मैं अपने बच्चों से खिताब कर रहा हूं, पहले सजदे का मतलब, खुदाया तूने मुझे इस जिंद मिट्टी से पैदा किया है, समझ रहे हो, जाना और आने का मतलब, खुदाया तूने मुझे इस मिट्टी से पैदा किया है, पहला सजदा। फिर जाना, खुदाया मुझे फिर इसी मिट्टी में, और फिर उठना, इसका मतलब यह है कि फिर तू बाद में बरोज़े हश्र बवक्त ज़हूर जब तू चाहेगा मुझे फिर जिंदा करेगा। क्या मतलब, पहला सजदा मिट्टी से पैदा किया, दूसरा सजदा मिट्टी में जाना है, उठ के बैठ जाना फिर भी जिंदा करने वाला है तू। यानी इमाम ने बताया ये दो सजदे, पहला सजदा जिंदगी की तरफ इशारा करता है, दूसरा सजदा मौत की तरफ इशारा करता है। और जो इंसान रोजाना तीन वक्त मौत और जिंदगी को समझ ले, वो माशरे में फसाद ही नहीं हो सकता। मौत को भूलना ही फसाद की अलामत है। जो ये सोचता है 25 साल और बाकी हूं, वही लड़ाई का जिम्मेदार बनता है। और जो ये जान लेता है 25 तो 25 सेकेंड सांस मेरे भर हाथ में नहीं है, तो फिर वो सीधे ठिकाने पे रहता है। और मैं भी गलत नहीं कर रहा हूं, अभी मैं आपको इशारा दूं, लड़ाई झगड़े करने वाला इंसान अचानक फर्ज कीजिए बिस्तर पे गया, किडनी फेल है, खुदा ना कर, समझने के लिए डॉक्टर ने और बता दिया, एक नहीं वो दूसरी भी, जरा सुनने वालों का तो बहरहाल अगर जायदाद बंटने की है तो उनकी तो आरजूयत पूरी हो रही है, मैं उनकी बात नहीं करता। आप क्या समझते हैं कि बच्चे जीने की दुआ कम देने वाले दुनिया में हैं? बुरा ना मानिए, इनके ख्वाहिशात बाप गाड़ी नहीं दिलाते, इनके ख्वाहिशात बड़ा टॉप का घर नहीं बनते, सोचते यार ये जब तक जिंदा रहेंगे अभी ये सब होने वाला नहीं है। ये जो सुनता हूं वही नकल करता हूं मैं। जीने की दुआएं कम, इताअतें कम, खिदमतें कम, मैं सबके नहीं, अच्छे औलाद के नहीं, लेकिन नालायक दुनिया में बहुत कसरत से औलादे हैं माँ बाप के हक में। अजीजा ने गिरामी, जैसे डॉक्टर ने कहा, वो बंदा जो अपने दौलत पे भरोसे में था कि वो कोई बात नहीं किडनी जो है वो चेंज हो जाएगी, तुम वो बिल्डिंग बेच देना, ये कर देना, बहुत इत्मीनान, कोई घबराहट नहीं, और जैसे कहा कि नहीं वो भी गई, अब बहुत मुश्किल है, चाहो तो रखो वरना ले जाओ। अब पता है कि कितने ठिकाने पे आ जाता है मरीज, उससे बड़ा मुत्तकी नहीं होगा कोई। जिस वक्त कहा जाए खत्म जिंदगी, आंखों में आंसू शुरू हो जाते हैं। अब जिससे चाहे माफी मंगवा लो आप, कसम बखुदा मिंबर पे हूं, जब उसे कहा जाए मौत, जिसे चाहे ले आओ माफी मांगने में, जरा सा शर्मिंदा नहीं होगा। क्यों? वो देख चुका जिस दुनिया में आया, दो मिनट की जिंदगी थी, वो सारी दौलत छोड़ के जा रहा हूं, जिसके चक्कर में हलचल मचा दिया पूरी दुनिया में, और वो मेरे काम आने वाली नहीं है। रोता है वो, बोलता नहीं है, इसलिए बोलने का फायदा नहीं है।
हर आदमी मौत के वक्त आंसू बहाता है दो वजह से, एक वो जिसने दुनिया के बजाय आखिरत को आबाद किया वो खुशी में रोता है कि मैंने बड़ा काम कर लिया, एक वो जिसने वहां बर्बाद करके यहां आबाद किया वो भी रोता है। रोने दोनों लोगों के होते हैं। कर अजीजाने गिरामी तवज्जो कीजिएगा कि जैसे कहा जाए अब वो ठिकाने पे आता है, यानी मौत इंसान को सीधे ट्रैक पे ले आती है, याद मौत। और अगर याद मौत की याद नहीं है, अभी मैं एक छोटे से किताब में देख रहा था बहुत अच्छा सा जुमला, जनाब नूह से पूछा गया कि सरकार दुनिया को कैसे पाया, छोटा सा जुमला, कर ले गए एक घर जिसके दो दरवाजे, एक से दाखिल हुआ दूसरे से निकल गया। सलवात भेजते हैं मोहम्मद आले मोहम्मद की बारगाह में। दुनिया ये घर, एक दाखिल हुआ दूसरे से निकल गया, कुछ आए और निकल गए, सब कुछ आए भी नंगे थे, जाता भी नंगा ही है, वो दो कपड़े डाल दिया जाता है उसका, वो कोई कपड़ा थोड़ी है, वो एक जाने का एक लिबास है पहराने। अजीजाने गिरामी मौत से गाफिल ना हो आदमी, और अगर याद मौत में है तो जिंदगी, कितने जवान आपके सामने हैं जो बाप रह गए और बेटे चले गए। खैर गुफ्तगू यहां थी कि ये दो सजदे जिंदगी भी हैं हयात भी हैं, लेकिन सजदे में जाते हुए इस तसव्वुर से जाए कि मैं इस मिट्टी से पैदा हो के क्या मैं अकड़ूं, और एक दिन इसी मिट्टी के हवाले मुझे होना है, और मेरी असल जगह वही कब्र है जितनी मुझे दी जाएगी, और इसके अलावा दुनिया मेरा ठिकाना नहीं है। गुफ्तगू चल रही थी, फिर मैं वही नमाज पे हूं, मौजू हटाने वही दुआ वही इबादत। अलाज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगा हो जाओ कि दिलों को इत्मीनान मिलता है अल्लाह के जिक्र से। कितने हाथ उठेंगे अगर मेरा सवाल हो कि कितने लोग मुतमइन हैं जिंदगी में, मुश्किल है। और हम यहां मुतमइन की जगह सुकून का तर्जुमा भी कर बैठते हैं, आगा हो जाओ दिलों को सुकून मिलता है, सुकून अलग है। मैं आयत पढ़ के फिर नतीजा आपकी खिदमत में देता हूं। एक सलवात इरशाद फरमा दे मोहम्मद आले मोहम्मद की बार में। इरशाद बारी ताला हुआ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हुवल्लज़ी अंज़ला सकीनता फी कुलूबिल मुमिनीन सुम्मा अंज़ला सकीनतहु अला रसूलिही व अलल मुमिनीन। बेहिसाब आयतें इस मौजू पर कुरान मजीद में मौजूद हैं कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों से खिताब करते हुए कहा कि हमने बाज जंग हुनैन के मौके पर या वो गार के मामले में, ये सब आयतें हैं। खुद गार के हवाले से भी ये आयत मौजूद है, जैसे इज यकूल लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना फअंज़लल्लाहु सकीनतहु अलैह, कि अल्लाह मोमिनीन और रसूल पर सकीना नाजिल किया। अल्लाह ने जंगे हुनैन के मौके पे कहा कि हम जब इन्हें परेशान हाल देखा फअंज़लल्लाहु, और अल्लाह ने उन पे नाजिल किया सकीनतहु, उनके लिए सकीना, यानी बेहिसाब जगहों पर यह तस्करा फअंज़लल्लाहु सकीनतहु अला रसूलिही व अलल मोमिनीन, बस अल्लाह ने सकीना नादिल किया ने सुकून नादिल किया रसूल पर और मोमिनीन पर। सुकून हासिल करने की चीज नहीं है, सुकून तलाश करने की चीज नहीं है, अल्लाह ने सुकून को अपने हाथ में रखा है। मैं इसकी मिसाल दूंगा, इसे वाजे करूंगा, आप मुतवज्जे रहें। क्या फरमाया कि हमने सुकून नाजिल किया रसूल पर मोमिनीन पर, तय हो गया सुकून नाजिल होने की शय है, पाने की चीज नहीं। बेहिसाब आयतें मौजूद हैं, सुकून नाजिल करता है परवरदिगार मोमिनीन पर अपने रसूल पर, सुकून हासिल करने की शय नहीं, एक अल्लाह की नेमत है वो जिसे चाहे दे दे सुकून। अभी मैं मिसाल दूंगा तो मुतमइन होंगे, लेकिन इत्मीनान नाजिल होने की चीज नहीं है, हासिल करने की चीज है। नाजिल होने की चीज नहीं है, इत्मीनान हासिल करने की चीज है। सुकून के लिए क्या फ़ानज़लल्लाहु
سکینتہ، اللہ سکینہ نازل کرتا ہے، طے ہو گیا۔ اطمینان کے لیے کیا کہا؟ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ۔ سکھ اطمینان اللہ ہی کے ذکر سے حاصل ہوتا ہے۔ خاموشی ہے، کوئی بات نہیں، ابھی جب میں کبھی کبھی یہ خاموشی بہت فائدہ مند کی ہوتی ہے۔ ہاں ابھی میں نتیجے پہ لے آؤں گا۔ طے ہو گیا سکون لازم اور اطمینان حاصل۔ سکون کے لیے فانزل اللہ، اور اطمینان کے لیے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ ذکر تحفہ نہیں ہے، عمل کا نام ہے۔ اطمینان کے لیے ورک ضروری ہے۔ سکون ملتا ہے کیسے؟ واضح کروں، چیٹا کہ ابھی منزل باقی ہے۔ مثلا سب کے ساتھ یہ زندگی میں گزرا، بخار ہے یا درد سر ہے، پیٹ ٹوٹ گیا ہے، چیخ مار رہا ہے آدمی بچاؤ، یا پیٹ کے درد میں کبھی ہوتا ہے، رو رہا ہے، چلا رہا ہے، تھوڑے دیر صبر کر لے بھائی، تھوڑے دیر صبر کر لے بھائی۔ ڈاکٹر کو فون کیا کہ میں جو بھی دینا ہوگا ڈاکٹر کو دے دیں گے، اسے پکڑ کر لے آؤ۔ ڈاکٹر آیا، گاڑی رکی، اور جیسے ڈاکٹر اندر آیا، ایمان سے بتانا، چلانے والے کی آواز تھوڑی دیر کے لیے رکتی کہ نہیں رکتی؟ نہیں سمجھا، میرے ساتھ ہو جائیے، میں کچھ تحفہ دینے جا رہا ہوں۔ بٹ ڈاکٹر نے نہ دوا دیا نہ انجیکشن دیا، وہ بچہ، وہ شخص، وہ فرد جو چلا رہا تھا خاموش ہو گیا۔ جیسے بس لڑائی ہوئی، مارنے والے مار رہے ہیں، جیسے ہی پولیس آئی خاموشی، جیسے ڈاکٹر آیا چلانے والا خاموش۔ کیا ہوا یہ؟ کہ سرکار سکون مل گیا، اطمینان نہیں۔ پلیز میرے ساتھ رہیے، یہ میری محنت رائے گا نہ جانے دیں۔ سکون کیا چیز؟ نازل ہونے کی چیز۔ ڈاکٹر یوں آیا سکون مل گیا، پولیس یوں آئی سکون مل گیا، سانپ بھگایا کسی نے بچایا اسلحے کے ذریعے سکون ملا۔ اور میں آگے عرض کروں کہ کسی نے کہا کہ بھائی سانپ اندر ہے، اب بے چین ہے، بے سکون ہے، لیکن جیسے ہی اسے مار دیا گیا تب آپ مطمئن ہوئے۔ ڈاکٹر آیا سکون مل گیا، آوازیں بند ہوئی، اس کو اطمینان نہیں کہتے، سکون ملا۔ سکون نازل ہونے کی چیز ہے، سکون اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے، جسے جب چاہے دے دے، جس شکل میں دے دے، سکون ملا، اطمینان نہیں۔ اطمینان کیا چیز ہے؟ ڈاکٹر نے ہاتھ دیکھا، یہ دیکھا، بی پی چیک کیا، اس کے بعد توجہ کرنا میں کہیں لے جا رہا ہوں۔ صبح ناشتے سے پہلے، دوپہر کھانے کے بعد، رات میں کھانے کے بعد، فوراً آپ نے بھیجا، منگایا، کھا لیا۔ کھانے کے بعد جیسے ہی مرض میں کمی ہوئی، اطمینان ہو گیا، سکون نازل ہونے کی چیز، اطمینان نازل ہونے۔ اللہ تعالی اہل بیت کو جو بھیجا ہے ہمارے لیے سبب سکون کے لیے، اور جو پھر انہوں نے ہمیں دستور دیا ہے، جو اس دستور پر فالو ہو جائے اطمینان ہو جائے گا۔ سکون ڈاکٹر کو دیکھ کے حاصل ہوا، مگر اطمینان اس کے فارمولے پہ چلنے پہ ہی ہوگا۔ عزیزو اہل بیت کا وجود شیعیت کے لیے سبب سکون ہے، اور ان کے دستور پہ جب چلیں گے اطمینان کی زندگی ہو جائے گی۔ صلوات بھیج دیں محمد و آل محمد کی بارگاہ میں۔ سکون وجود اہل بیت ہے، اطمینان دستور اہل بیت پر فالو کرنا ہے۔ سکون اور دستور کو ہم اطمینان کو نہیں ملا سکتے۔ سکون کے لیے کہا فانزل اللہ، اللہ نازل کرتا ہے، کبھی ڈاکٹر کی شکل میں، کبھی اس کے شکل میں، کبھی اس کے۔ اور سب سے بڑا ہمارے لیے جو اللہ نے سکون کا سبب بنایا، اہل بیت کا وجود۔ ہمارے پاس باب الحوائج ہے، رونے والے پلانے والوں کو کہا جاتا ہے، کیا یار پریشان ہو رہے ہو، جا باب الحوائج کے پاس، یہ سبب سکون ہے ہمارے لیے۔ مگر اطمینان دستور پہ فالو کرنا۔ اب دیکھنا میں کہیں لے جاؤں گا، شاید کوئی بات کہہ جاؤں۔ ڈاکٹر لے گئے، میڈیکل والے کے پاس دیا۔ کبھی کبھی میڈیکل والے سامنے والے کے اعتبار سے کام کرتے ہیں،
پڑھا لکھا ہوتا ہے تو بہت سیدھے کام کرتے ہیں، برا نہ مانیے گا، ذرا ایسے ہی ہونا نادان، دوا بدل کے دے دیتے ہیں، کمپنی بدل گئی ہے تھوڑا سا، یا تو پوچھ لیں گے بھائی دیکھیے یہ والی دوا نہیں ہے اس کمپنی کی، یہ سب کا سنا ہوا ہے، یہ ہے کہ ذرا دوسری کمپنی کی ہے، اب سامنے والا مرے تو کیا کرے، اگر دے دیجیے، اس میں بھی کبھی کبھی جب فائدہ نہیں کرتی ڈاکٹر سے کہتے سرکار وہ فائدہ نہیں ہوا، کہتا یہ دوا لے گئے تھے تم، ہاں لے تو گیا تھا لیکن کمپنی، ارے تم کمپنی بدل گئی تو کیوں لیا، یہ اسی کمپنی کے لیتے، تم نے بدل دیا اسی لیے شاید وہ اثر نہیں ہوا، جاؤ فلاں میڈیکل پہ جاؤ اس کمپنی کی مل جائے گی، وہ کھلا گیا کہاں سے تم نے بدل کے دے دیا، اس کے اندر وہ بات نہیں ہے جو اس کمپنی کی تھی، میں کچھ کہنے جا رہا ہوں، میں کچھ کہنے جا رہا ہوں، میں اپنے موضوع سے نہیں ہٹنا چاہتا، چاہتا ہوں کہ اسی سے کچھ بات آپ تک پہنچا دوں، ہے میں جو کہہ رہا ہوں غلط نہیں ہے، بات مانتے ہیں، بات وہی ہے دستور اہل بیت نے دیا فالو کرنا، کیا تین ٹائم کھانا ہے، دیکھیں میں بات سے بات کو ملا رہا ہوں، صبح دو ٹیبلٹ، ظہر اثر میں چار چار، مغرب میں تین کھا لینا، سو عشاء میں چار، اب آپ شکایت کرتے ہیں، آیت یہ کہتی ہے تعالیٰ بے ذکر اللہ تطمئن القلوب، قلوب کو اطمینان ملتا ہے، کہاں اطمینان مل رہا ہے، اتنے سال سے پڑھ رہے ہیں کوئی اطمینان نہیں ہے، اچھا اور کوئی لائف وہی ہے اتنی عبادتوں کے بعد بھی جو تھی، اچھا بدل تو نہیں دی کمپنی تو نے، میں پڑھوں گا، میں دلیل دوں گا آپ کی خدمت میں، اب پوچھ رہا ہے وہ پروردگار کہ اگر یہ اس میں تو یہ جو میں نے ٹیبلٹ دیا اس میں تو تطمئن القلوب ہے، میرے ذکر میں تو یہ چیز ہے، تو میرا ذکر کرنے کی بات کرتا ہے لیکن تجھے اطمینان کیوں نہیں ملا، تھوڑا سا جستجو کر، اب آئیے میں مولا کے کلام کو ملائے بغیر واضح نہیں کر سکتا، قرآن کی آیت بھی پیش کروں گا اسی جواب میں، قرآن کہتا بسم اللہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز فحش اور برائی کو دور کرتی ہے، یہ ٹیبلٹ بخار کو دور کرتی ہے، کھایا دور نہیں ہوئی، قرآن نے نماز کے لیے کہا فحش اور برائی کو دور کرتی ہے، برائی کا بھی ترجمہ ضرورت نہیں ہے، فحش بھی ترجمے کی ضرورت نہیں ہے، فحش میں نے دو تین دن پہلے مجلس میں کہا، اب جو لینگویج چل رہی ہے سینٹینس بات، ہر ایک کے ساتھ ایک گالی تبرکن ہے، اس کے بغیر مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے، اٹھے گالی بیٹھے گالی، منع ہے حرام ہے گالی بکنا، فحش و برائی سے نماز پاک کرتی ہے، اس کا اثر ہے، اب مولا کے کلام کو آیت سے ملا کر ایک رزلٹ دینا چاہتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ صابون الخطایا، نماز خطاؤں کا صابون ہے، عربی میں بہت سے الفاظ جو استعمال ہوتے ہیں ہم اردو میں اسے استعمال کر کے سمجھتے ہیں، اردو کی جاگیر نہیں، عربی ہے، وہ عورت عربی ہے، مومن عربی ہے، ٹھیک ہے، صابون اردو نہیں ہے، عربی ہے، کون سا صابون، دیکھیں میرے ساتھ رہے، کون سا صابون، ارے سرکار وہی کپڑے دھونے والا بدن دھونے والا، میرے ساتھ رہیے، میں مولا کے کلام کی ترجمانی کرنے جا رہا ہوں، انشاءاللہ کہیں نہ کہیں کوئی بات لگے گی دل پہ، صابون وہی کوئی اور نہیں، کوئی انگلش والا صابون، وہی جو ہم لوگ استعمال کرتے، بیٹا کپڑے کے لیے لیا، نہانے کے لیے لیا، صابن کیوں منگایا، مائل صاف کرنے کے لیے، دیکھنا میرے اس اشارے کو، بیٹھے صابن لگایا نہیں جا رہا، بیٹے کو دیکھتے بولے کون سا صابن لایا، ساتھ رہیے میں مولا کا کلام، یہ فضیلتیں ہیں آل محمد کی، ان کے بغیر کوئی ان چیزوں کی وضاحت نہیں کر سکتا، جو کلام معصوم کا ہے زندگیاں سنور جائیں، کیا بیٹا یہ کون سا صابن ہے، ممی پتہ نہیں کون سا دے دیا، بیٹا جا ٹائڈ لیا، اب لگا کے دیکھا چلے گیا، آئندہ یہی صابن لایا کر، اس سے میل صاف ہوتا ہے، بیٹا صحیح ہے، ہاں بیٹا ٹھیک ہے، ممی بات آئی سمجھ میں، مانتے ہیں اس بات کو کہ بات صابن دیکھنے میں بہت موٹے تازے، کام وام رگڑتے رہ جائیے کام نہیں ہوتی، میں موٹے کا لفظ بھی استعمال کر رہا ہوں کسی وجہ سے، ہاں بہت زبردست لگڑ رہے ہیں، کچھ نہیں جا رہا ہے،
वो बिल्कुल एक छोटा सा यूं आया, लगाया, देखा साफ हो गया। साबुन क्यों? मैल को साफ करने। साबुन का काम क्या? दाग को साफ करना। अरे बंदगाने खुदा, मौला कहते हैं नमाज खताओं का साबुन है। अस्सलातो साबुनन खताया, नमाज खताओं का साबुन। खताएं, दाग, जिंदगी की बुराइयां, झूठ, गाली, गलत, गीबत, ये जो दाग तेरे रूह में लगे हुए हैं, ये जो नमाज तू पढ़ रहा है, आयत ने कहा फहश बुराई से रोकती है नमाज, मौला ने फरमाया नमाज साबुन है। नमाज साबुन किस बात की? दागों को खत्म करने। वो बंदगाने खुदा, अगर कोई बैठ के साबुन से रगड़ रहा हो 10 मिनट 20 मिनट, बोले यार एक घंटे से क्या कर रहा है ये, नहीं समझे मैं कहां ले आया। आप ये घंटा बर्दाश्त नहीं करेंगे एक साबुन रगड़ रहा हो और दाग ना जा रहा हो। और अगर कोई 25 और 50 और 60 साल से साबुन रगड़ रहा हो, जिंदगी के दाग खत्म ना हो। हाँ, 60 साल से साबुन इस्तेमाल करके जिंदगी के दाग ना जाए, तो अजब नहीं फरिश्ता आवाज दे रहा होगा कंपनी बदल दी है। कहीं ऐसा तो नहीं इखलास के बजाय रियाकारी की कंपनी का माल। सलवात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारगाह में। तुझसे मैंने कहा था इखलास की कंपनी से लाना और रियाकारी की कंपनी का माल ले आया। अरे इससे बड़ा लतीफ मेरे पास कोई इशारा नहीं था। नमाज ले पढ़े जा रहे पढ़े जा रहे, एक तो पढ़ते ही नहीं, उनको तो बात ही मत कीजिए उनकी। मैंने कल कहा था फकीरों की किस्में दोहराना नहीं मुझे, और खुश है वो अपनी जिंदगी में। अरे क्या नमाज पढ़ के मिला, उनसे ज्यादा हमें मिल गया, मुतमईन है। लेकिन जिंदगी के आखिरी सांसों में उससे ज्यादा रोने वाला दुनिया में कोई नहीं होता जो खुदा को छोड़ के। वो जुमला जो सैयद शोहदा का है कि खुदाया जिसने तुझे खो दिया उसने क्या पाया। खुदा को खोकर अगर तूने दुनिया पाली, तैयार है फिरौन से ज्यादा तेरी नौबत होगी। और जिसने तुझे पा लिया खुदाया उसने खोया क्या। उसको पाने के बाद तेरे पास जर्रा भी हो तो वह आफ्ताब से कम नहीं है, वह खजाना है तेरे पास। उसकी आता की हुई चीज का मुकाबला दुनिया नहीं कर सकती। एक तो नहीं आते उनकी तो बात नहीं करता, जो आते हैं अगर उनकी जिंदगी नमाज से नहीं बदली है। मैं मेरे तरफ से कोई जुमला नहीं कहता बाद में कहीं ये तबलीग कर गया, मुझे क्या हक है तबलीग। मैं तो एक पोस्टमैन के तरीके से मैं गुफ्तगू को आगे बढ़ा रहा हूं। खुदा मुझे तौफीक दे, हम सबको तौफीक दे कि हम जिंदगी से जब जाए तो खुशबू छोड़ के जाए किरदार की। अजीजों बीच में बात आ गई, एक जुमला मैं कहना चाहता हूं। ना कहे मैं बहुत बड़ा नमाजी हूं, ना कहे मैं बहुत बड़ा आजादार हूं, ना कहे मैं बहुत बड़ा हुसैनी और शिया हूं। ये चीजें बोलने के नहीं है। और मजबूरन एक मिसाल दे रहा हूं, इत्र लगाने वाला कभी जिंदगी में अपने इत्र लगाने के बारे में कभी तस्करा नहीं करता। इत्र लगाया हुआ ऐलान नहीं करता कि मैं इत्र लगाए हूं। लोग पूछते हैं कि इत्र कौन लगाया है इनमें, कि महक फैल रही है। वो बंदगाने खुदा, हुसैनियत का बोलने की जरूरत नहीं है, मैं मौलाई हूं। किरदार इतने पाकीजा हो, माशरे में किरदार की खुशबू फैले। अहले बैत के बताए हुए रास्ते पे चलने वाला एक ऐसी खुशबू अपने जिंदगी में रखता है कि जो इस इत्र से भी भारी होती है। यह इत्र तो 2 दिन के बाद खत्म होती है, फिर लगाना पड़ता है, मगर जो आले मोहम्मद के किरदार को अपनाए वो खुशबू इतनी है कि मर जाने के बाद सदियां हो गई, आज भी मीसम का तस्करा, आज भी सलमान का तस्करा, आज भी अबू जर का तस्करा। तस्करा उसका किया जाता है जो दिलों को जीत ले। अजीजाने गिरामी, जरूरत है कि रोल गोल ना बना जाए। ये मेरी दूसरी मिसाल है, ये मेरी दूसरी मिसाल है। रोल गोल क्या चीज है? अंदर लोहा है, ऊपर से गोल्ड की पॉलिश। ये नमाजी का भरम, ये आजादारी का कोल, ये नहीं। अंदर से आजादार रहे, अंदर से नमाजी हो। मस्जिद में नहीं जाऊंगा तो लोग क्या सोचेंगे? अरे तो इस अभी जो नमाज के लिए जा रहे हो ये रियाकारी की नमाज है। नहीं समझे, कई नमाजें हमारी लौटा दी जाएंगी। नहीं जाऊंगा तो मौलाना क्या बोलेंगे, नहीं जाऊंगा तो मैं नमाजी नहीं कहलाऊंगा। अब बेहतर है कि घर में नमाज पढ़ो।
जब निकले मैं अल्लाह की इबादत के लिए जा रहा हूं। और आज हमारा दस्तूर सलाह लिखा है दोपहर में नमाज में मिल जाएगी, वो तो नमाज में आने वाला नहीं था, अब आपने कहा वहां आना तो मिल लेना, अब वो वजू भी करेगा, दो रकात पढ़ भी लेगा आपके साथ। कितने ऐसे अफराद होंगे, सलाम अलैकुम, वालेकुम सलाम, कहाँ है, यहाँ हूँ, अरे यार आ जाना, अभी तो टाइम नहीं है, नहीं नहीं मेरे पास बस यही है कि मैं जोहर की नमाज में आ रहा हूँ, वक्त है तो वहीं मिल लेना। अब सोचता अगर मिस करूँगा तो ये भी जाएगा, अब सोचता कि मस्जिद में खाली जाना बेहतर नहीं है, अल्लाह को भी राजी कर लूँ बंदे के साथ। कितने ऐसा ऐसे अवकात हो जाते और कितने ऐसे हैं इस्तिखारा दिखाना है, बिल बजाओ तो मौलाना हो सकता सो रहे हो, बेहतर ये है कि नमाज में चले जाओ। बुरा ना मानिएगा, आज की जो नमाज है वो सलवात भेजती हूँ मोहम्मद वाले, इस्तिखारा देखना है नमाज पढ़ लो, तावीज लिखाना है नमाज पढ़ लो, दावत देना है नमाज पढ़ लो। जिस दिन नमाज नमाज के हैसियत से अदा करने लगे आदमी, वो नमाज इंसान को बदल देगी। वो पहचान है भाई, नमाज हर चीज का एक थर्मामीटर है, दूध में लाख पानी मिला लीजिए दूध ही दिखेगी, लेकिन हर जगह ये चलने वाला नहीं है। डेयरी में ले जाओ तो डेयरी वाला खाली वो एक मीटर रखेगा, वो कहेगा भाई तो 70% तो पानी तुम्हें मिला दिया यार। दुनिया में चाहे जितना भी रियाकारी के नमाज पेश करके नमाजी कहलवा लें, मगर पर्दे गैब में बैठने वाले की निगाहें हमारे इखलास को देख रही हैं। लिहाजा जिस दिन उसके खौफ में हमारी नमाज खालिस हो जाएगी, उसी दिन से जिंदगी के कैरेक्टर बदलते चले जाएंगे। इसलिए कि ये मेरी गुफ्तगू ने कुरान ने कहा इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, और फिर मौला ने कहा अस्सलात साबुन अल खताया, नमाज खताओं का साबुन है। तो लिहाजा खुदा हमें तौफीक दे कि हम किसी भी अमल में आए तो उस अमल को पूरे तरीके से अंजाम दें, लेकिन ऐसा बहुत कम है। लिहाजा मैंने बातों बातों में इशारा किया कि हम अपने नमाज में इतने सारे चीजों को मिलाकर नमाज के वजन को कम ना कर दें। पहला मरहला मुझे जाना है खुदा की बारगाह में, हाजिरी देना है, अला बिज़िक्र अल्लाह, आगाह हो जाओ अल्लाह के जिक्र से इंसान को इत्मीनान होता है। तेजी से गुफ्तगू को मोड़ रहा हूं अजीजाने गिरामी, नमाज और इस नमाज में अल्लाह अहले बैत ने कितना प्यारा हमारे लिए इंतजाम किया है। वो क्या किया है, वाजिबात के साथ मुस्तहब दस्तूर दिया, और ये चीज सबके समझ में नहीं आती, बोले यार वाजिब पढ़े बहुत है ये सब कहां होगा, मैं ये जवानों के खातिर ये पढ़ने जा रहा हूं, वरना तो एक और नारे हैदरी वाली बात थी उसे जरा रोकता हूं। अभी एक बात याद आ गई तो मैं जवानों के हवाले शायद काम आ जाए। ये मुस्तहबात को मामूली ना समझिए, ये अहले बैत ने दिया तो किसी वजह से दिया, ये दस्तूर अल्लाह ने दिया किसी वजह से दिया, इसे यूं ना मिस कीजिए। मैं कैसे समझाऊं वाजिब और मुस्तहब को, तो बड़ी आसान मिसाल देने का जा रहा हूं। दस्तरखान दावत दी आपकी, सलाम अलैकुम, कल नाश्ता करना है, आप पहुंचे, दाल रोटी अंडा था, नाश्ता हुआ कि नहीं, नाश्ता हुआ ना, शुक्र खुदा परवरदिगार का कि जरूरत भर का काम निकल गया, बहुत अच्छा नाश्ता था, खुदा सलामत रखे, हो गया ना। अभी मैं कुछ कहने जा रहा हूं, फिर दूसरे ने कहा सरकार कल मेरे यहां आ जाइएगा, और जब वहां पहुंचे ओह यहां से लेके वहां तक दस्तरखान, दो लोगों के लिए इतना लंबा दस्तरखान, क्या कहना, सुबह सुबह जो है वो मलाई भी रखी हुई है, वो जाम भी रखा हुआ है, वो जो है वो ये भी रखा हुआ है। सुबह सुबह बोले यार दोपहर का खाना दिन में कहां से, खुश है कोई उठ के जाता है दस्तरखान से, नहीं मैं तो दाल रोटी खाता हूं, ये सब आपने फजूल कर दिया। हाँ यहां फजूल नहीं कहता, सिंगल हाथ उठाने वाला आप डबल उठा के कहता है, खुदा सलामत रखे बरकतें दे। खाना क्यों इतना, रोज मिले तो दुआ दे, क्यों भाई ऐसे अगर खाएंगे तो वाकन हम तो जिम बॉडी वाले हो जाएंगे, पहलवान हो जाएंगे, यानी मतलब गलत तो नहीं ना, ऐसी गजा अगर रोज खाओगे तो सेहत पे उसका असर दिखेगा कि नहीं दिखेगा। माँ बाप खासतौर से ये काम करते हैं, जब खाना ही खिलाना होगा तो घी उठा के यूं करके खिलाएंगे, क्यों, ताकि बच्चा सेहतमंद हो। जितनी जिस्मानी गिज़ा अच्छी होती है जिस्म उतना मजबूत होता है। अहले बैत जानते थे कि वाजिबात
के साथ मुस्तहबात को रखा जाए, मजबूरी होगी तो वाजिब पे काम चला के चले जाए ताकि हयात रहे रूह, रूह जिंदा रहे। लेकिन अगर तू वक्त निकाल कर इसे भी अगर इस्तेमाल करता है जैसे जिस्मानी दस्तरखान में क्या कहना कह के खाता था, रूहानी दस्तरखान के नाफिला को भी ऐसे ही समझ के पढ़ ताकि तेरी रूह भी बहुत सेहतमंद हो जाए। सलवात भेज दे मोहम्मद आले मोहम्मद की बारगाह में। अजीजाने गिरामी में तेजी से आगे जा रहा हूं, तवज्जो मिस ना कीजिएगा। इंसान इस दस्तरखान पर जितनी नेमतें खुश होता, अहले बैत ने जो रूहानी दस्तरखान बिछाया उसे मामूली ना समझे, वो हमारे रूह के सेहत के लिए बहुत अहम है, नाफिला ना मिस करे। अब ये एक बात, हर आदमी हर नमाज में ये दुआ करता है खुदाया ऐसी औलाद ना दे मुझे, दे तो नेक दे। कुछ मॉडल होते हैं उसके, अच्छी औलादे अता कर, अच्छी बहू अता कर, अच्छे दामाद अता कर। दुआ भी मेरा बात है, एक बात आ गई बीच में, खास तौर से जवानों के लिए एक मेरी बात, मैं एक चीज आपके खिदमत में एक फार्मूला देना चाहता हूं। मसलन क्या कोई ऐसा है कि जिसको एक ऐसी औलाद मिले मुत्तकी नेक सिले रहम सकी सच्चा इनकेसार मुनकसरुल मिजाज गाली ना देने वाला आंखें नीचे रखने वाला इताअत करने वाला खूब रूह खूबसीरत खूबसूरत, किसे नहीं चाहिए ये औलाद, किसे नहीं चाहिए। हर आदमी कहेगा मौलाना कैसे मिलेगी ये, गलत कह रहा हूं मैं? हर एक यही कहेगा ये औलाद मिलेगी कैसे, नेक मुत्तकी सच्ची फरमाबरदार प्यार मोहब्बत इंसानियत सिले रहम सखावत खूबियां मदद करने का जज्बा अदब से रहने की जिंदगी, किसे नहीं चाहिए औलाद, मिलेगी। बड़ा आसान फार्मूला है इसका, देखिए मैं बच्चों के लिए जवान बच्चों के लिए, जो ये चाहता है मुझे ऐसी औलाद मिले क्या करे, वो सीधी बात खुद वैसा बन जाए। अरे छोटी सी बात थी, जो जैसी औलाद चाहता है वो वैसा बन जाए, इसलिए कि जाम की बींज से आम का झाड़ नहीं बनता। बहुत से लोग कहते हैं कि चचा को देखो क्या मुत्तकी क्या नेक सबको मिलाने वाले, औलादों को देखो कितने शरीर। अरे मैं कहीं ले आया, गलत कह रहा हूं? बुढ़ापे में जो बुजुर्ग होते हैं शराफत बहुत एहतराम अदब अखलाक, लोग सवाल पैदा करते हैं मौलाना देख रहे हैं वो जो कल लड़ाई हुई थी जिसने मां बहन की गालियां दी और वहां पे जो जलील हो रहा था गालियां बक रहा था, ये इस चचा का बेटा है। मैंने कहा इनका बेटा ऐसा, तो कहा मौलाना क्या कह रहे हैं, तो पलट के मैंने जवाब दिया, बुजुर्ग मुझे माफ कर दें बच्चों के लिए एक छोटी सी बात आपके हवाले से, मैंने कहा बुरा ना मानना जिसको तो शरीफ कह रहा था और ये कह रहा था इनके पेट में ये पैदा हुआ, उसका जवाब यह है कि चचा को इस वक्त शादी करके अगर औलाद हो सारे बच्चे शरीफ पैदा होंगे, ये उस वक्त की औलाद है जब ये भी। सलवात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद के बारे में। बुढ़ापे की शराफत सवाब देगी, जवानों तुम्हारे लिए नामाए आमाल तुम्हारे अच्छे होंगे, औलाद पर शराफत का असर कम होगा, बुढ़ापे की शराफत का असर बच्चों पे कम असर, जब जब तुम्हारा नुतफा जाने वाला था उस वक्त जवानी में जो इंसान जितना नेक होगा औलाद उसकी उतनी नेक होगी, आगे जाके शरीफ होने की कोशिश से बच्चे नहीं बदलने वाले हैं। जवानों इस जवानी में शरीफ बनो, और मासूम के कौल को नोट करो, तुम अपने माँ बाप की खिदमत करो ताकि तुम्हारी औलाद तुम्हारी खिदमत करे, तुम नेक जिंदगी करो ताकि तुम्हारे बच्चे तुम्हारे निगाहों के सामने नेक जिंदगी करते दिखाई दें। फमैया अमल मिसकाल जर्रत खैर यरा, यरा के माने देखना, हम इसका तर्जुमा गलत समझ बैठे हैं, जो भी करेंगे देख लिया जाएगा, वहां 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 के चक्कर में ना रहो। फमैया अमल मिसकाल जर्रत खैर यरा वमैया अमल मिसकाल जर्रत शर यरा, बुराई हो या अच्छाई उसका रिजल्ट इस दुनिया में तू देखेगा पाएगा नहीं,
یہاں دیکھے گا۔ تو عزیزان گرامی، گفتگو سکون اطمینان پہ چل رہی تھی، اور میں آپ کو لے جا کر ایک جگہ روکنا چاہتا ہوں، یہی سے میں مصائب کی طرف جاؤں گا۔ ایک صلوات ارشاد فرما دے محمد و آل محمد کی بارگاہ میں۔ میں اپنی جگہ باقی ہوں، آپ ذرا بس آپ کی توجہ چاہیے کہ جو جتنا نیک ہو جائے اپنی زندگی میں، وہی چیز اہل بیت کے اقوال باعث سکون ہیں، اس پر عمل اطمینان زندگی۔ آپ دیکھ لیں گے اپنی اولاد کو مطمئن ہو جائیں گے، کب؟ جب آپ ویسے ہو جائیں، جو جیسی اولاد چاہتا ہے وہ ویسا ہو جائے، جو بہن چاہتی ہے مجھے ایسی بچے پیدا ہوں وہ بہن ویسے ہو جائے۔ خود نماز شب نہ پڑھ کے بچوں کے لیے دعا کرو گے؟ خود نماز نہ پڑھ کے بچوں کے لیے دعا کرو گے؟ ہو تو جائیں گے لیکن بڑی مشکل سے۔ لیکن اگر خود نمازی رہا، خود عبادت گزار رہا، اس لیے کہ بھائی یہ بہت غلط بات نہیں ہے کہ آم کے بین سے جام کا جھاڑ نہیں ہوتا، ایک شریف کے پیٹ میں پروردگار عالم، ہاں اس میں ایک موضوع نکلتا ہے جس پہ میں نے محنت کیا، پاک سلبوں میں نجس خطرے بھی ہیں اور نجس سلبوں میں پاک خطرے بھی ہیں، یہ ایک پورا میرا کامل موضوع ہے۔ ممکن ہے کہ کسی نمازی کے یہاں ایک ایسا شریر دنیا میں پیدا ہو، اس کے لیے کہا احادیث میں ہے کہ ظہور سے پہلے پاک سلبوں سے بھی کچھ نکل جائیں گے اور نجیس سلبوں سے بھی نکل کے ادھر آ جائیں گے۔ یہ خود ایک خوبصورت موضوع ہے المختصر عزیزان گرامی، لیکن رزلٹ ملنا ہی ہے اگر زندگی اچھی رہی۔ جب بھی محمد حسین تبا تبائی حافظان قرآن وغیرہ کے ماؤں سے جب ان کے زندگی کے حالات کے بارے میں پوچھا گیا تو کہا میں نے اپنے پوری زندگی میں گالی نہیں بکا، غیبت نہیں کی، نامحرم کو نہیں دیکھا۔ تو پھر حافظ قرآن پیدا ہو جائے، متقی پیدا ہو جائے تو پھر شک کیا ہے؟ اور پوری زندگی گالی دینا، لڑائی کرنا، غیبتیں کرنا، معاشرے کو توڑنا، رشتوں کو توڑنا، اس کے بعد اولاد کے لیے دعا کرنا، میرے مولا مجھے دو سہارا، اور میں نے تھاما ہے دامن تمہارا، اور بیٹے پیدا ہوں تو متقی کیسے پیدا ہو جائیں گے؟ ہاں صلوات بھیج دے محمد و آل محمد کی بارگاہ میں۔ اطمینان زندگی، اطمینان زندگی دستور پروردگار پہ چلنے پر ہے، بس اسی پہ مجلس تمام۔ اطمینان زندگی دستور پروردگار پہ چلنے سے ہے۔ آخری گفتگو میرے اپنے اس تقریر کا، جناب ابراہیم کے یہاں یہ چیز دیکھنے کو ملی کہ راستے سے چلتے چلتے پروردگار چند مردوں کو دیکھا، اس کے بعد فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَى وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي۔ سنی ہوئی بات ہے، دیکھا اور کہا پروردگار تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے؟ آواز پروردگار آئی، اے ابراہیم کیا تو مجھ پہ ایمان نہیں رکھتا؟ کہ پروردگار بھلا ہاں رکھتا تو ہوں، مگر دیکھنا چاہتا ہوں اطمینان قلب کے لیے۔ کیا کرنا چاہتا ہوں؟ اطمینان قلب، لیطمئن، میں اپنے قلب کے اطمینان کے لیے دیکھنا چاہتا ہوں، یعنی اطمینان ورق کا کام ہے، دستور پہ چلنے کا ہے، ملنے کی چیز نہیں ہے، پانے کی چیز ہے، محنت کی چیز ہے، اسی کے بعد اطمینان ملے گا۔ سکون توفیق پروردگار ہے، سکون وہ دے دیتا مگر اطمینان پہ کام کرنا ہے۔ جب انہوں نے اطمینان قلب کی بات رکھی، اللہ نے کہا ٹھیک ہے چار پرندے پکڑو، بس یہ سنیے اسی کے بعد مسائل۔ بھائی اطمینان کی بات کی نا، میں اپنے اطمینان قلب کے لیے، ٹھیک ہے چار پرندے پکڑو۔ چار پرندے انہوں نے پکڑے، کیسے ذبح کرو، اور کیا کر دو؟ اردو میں کیا کہہ گے؟ خیمہ، پورے پیس نہیں، پوروں کو ملا کے کیا کر دو؟ خیمہ بنا دو، پھر چار حصے کر کے چار پہاڑیوں پہ رکھ دو، گردن یعنی اس کا چہرہ تمہارے ہاتھ میں ہو، جب اسے آواز دو گے وہ ٹکڑے اپنے جگہ سے نکلیں گے اور آ کے پرندے کی شکل بن کر یہاں جڑ جائیں گے۔ کچھ کہنے جا رہا ہوں، لفظ تھا اطمینان قلب کے لیے چاہتا ہوں، اللہ نے کہا اطمینان حاصل اگر کرنا چاہتے ہو تو کام میرا سنو۔ ابھی اطمینان نہیں ہے، اور بڑھ گیا کام، بڑھ گیا، کیا حرام حلال ملا دیا، اب آپ پریشان ہوں گے۔
हराम हलाल, हाँ वो चार परिंदे एक जात के नहीं थे, बस ये नुक्ता सुन लेना गुफ्तगु तमाम। कौन से परिंदे थे? कोई भी अमल बगैर मकसद के नहीं अनबिया का इम्मा का। चार परिंदे, मोर्ग, बत्ख, गिद्ध, मोर। कितने परिंदे? मोर, बत्ख, मोर, गिद्ध, चार परिंदे। मुझे आप ये बताइए, क्या चार परिंदे एक ही जात के पकड़े जा सकते थे कि नहीं? और पकड़ना था तो इसमें ये जो गिद्ध है, ईगल जो बड़ी होती है, वो हराम है, मोर भी हराम है। अब जरा उसके मसाइल बदले, बहस अपनी जगह। दो हलाल, मुर्ग बत्ख, मुर्ग और बत्ख, मोर और गिद्ध, हलाल और हराम। अल्लाह ने कहा मिलाओ, सवाल पैदा करो, इत्मीनान कल्ब चाहता हूं। अल्लाह ने कहा मिलाओ, मिला दिया। जब आवाज दिया तो हलाल हलाल, हराम हराम, हलाल और हराम जब तक अलग नहीं होंगे जिंदगी में, इत्मीनान कल्ब नहीं मिलने वाला है। नहीं, अभी यहां नहीं आया, अभी मेरी मंजिल बाकी है, इस पर और भी बातें हैं। सबको मिलाया, जिबा किया, मिलाया, चार परिंदे थे। असल में ये चार परिंदों को जिबा करना मकसूद नहीं था, चार कैरेक्टरों को जिबा करना मकसूद था, क्योंकि सवाल इत्मीनान कल्ब का है। खुदा जब कोई चीज पेश करता है तो हजार जाविये होते हैं, और इसे अहले बैत से ज्यादा कोई नहीं जानता, मगर जो बात है, चार सिफतों को जिबा किया। पहली सिफत मोरक, पता है मोरक क्या है? मैं बड़ी नजाकत से गुजर जाऊंगा, मिंबर के आदाब में बात चीजें तशरीह में नहीं कह जा सकती। मना किया गया है मोरक की शक्ल में शरीक हयात के करीब ना जाओ, मोरक ना बनो। लफ्ज को अदब से फिर मैं पेश करूं, मोरक अपने खाने की फिक्र में नहीं रहता, अब इससे बढ़ के मैं नहीं कहता, उसे खाने वाने की फिक्र नहीं रहती, समझ गए? फकत ख्वाहिशात नफ्स, मोर फकत अपने अंदर ख्वाहिशात नफ्स रखता है, बस ख्वाहिशात नफ्स। बद मोर के मिजाज में मैं बहुत ही यूं गुजर जाता हूं, फकत सेक्स। और बद के जब देखो चोंच गिजा में, खाना जब देखो, खाना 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 खाना, जहां देखा मुंह डाल दिया खाना, वो हजरत ख्वाहिशात नफ्स। और ये खाना खाना खाना। और गिद्ध सफर में है, कहां से मिले, कहां से मिले, कहां मिले, नहीं समझ रहे आप, मेरे साथ नहीं है, बस मिल जाए मुझे, पूरा सफर मिल जाए मुझे, ये पकड़ लिया। गिद्ध जितनी बुलंदी पे रोती है, सफर नहीं है उसका, मकसद शिकार है। नीचे हो तो शिकार, ऊपर हो तो शिकार, फकत शिकार, मुझे मिले मैं दबोच लू, कहूंगा कुछ, अभी मेरे साथ रहिए। गिद्ध फकत शिकार, और मोर मुझसे खूबसूरत तो कोई है ही नहीं, फकत हुस्न। अब आप चारों कैरेक्टर को जमाएं, ख्वाहिशात नफ्स को जिबा किया, ख्वाहिशात नफ्स को जिबा किया, फकत गिजा गिजा, खाना खाना, ये बहुत बड़ी, यानी समझ लीजिए इंसान की अंदर खामी है, बस मुझे खाना मिले, किसका मिले, कहां का मिले, ये ना पूछो। नहीं समझे मैं, अब मैं इसकी तशरीह कामिल मतली से, ये जिस दिन गिजा को हलाल बना ले, 80% सेहत तो यही है, 80% सेहत जिस दिन गिजा को पाकिजा बना ले। अब इसके पाकिजगी में भी बहुत सी फसाहत और बलागतें हैं। वो ख्वाहिशात ना बहन देखता, माफ कीजिएगा, जिबा जो हुआ, मुर्ग सिफात का आदमी क्या है? जो ख्वाहिशात के पीछे पड़ जाता है,
ना रिश्ते देखता, ना अजमतें देखता, उसे बस ख्वाहिश को पूरा करना है। बहन बनाकर, चाची बनाकर मैं दुनिया पेश कर रहा हूं ताकि जवानों को फायदा हो जाए। ख्वाहिशात इंसान को अंधा बना देती हैं, रिश्तों को तोड़ देती हैं और जलील तरीन इंसान बना देती है। मूर्ख में वो सिफत इंसान में आ जाए तो तबाही है। मना किया है इस शक्ल में अल-मुख्तसर, किसी वजह से बस ख्वाहिशात को ज़िबा किया, फकत ग़िज़ा उसे ज़िबा किया, खाली खाना नहीं है, क्या खाना उसे भी देखना है। उसके बाद शिकार, छत पे गए तो मकसद, खिड़की में है तो मकसद, बस में है तो मकसद, मजलिस में है तो मकसद, जुलूस में बैठे तो मकसद, मोबाइल में है वहां भी मकसद। एक जगह में क्लास ले रहा था, सारे बच्चे थे, मैंने एक साहब को बुला के कहा मुझे यकीन है मेरा स्टूडेंट जो पीछे बैठा हुआ है वो चैटिंग कर रहा है। बोले आपको कैसे पता? जाना पीछे से वीडियो रिकॉर्डिंग करना। मैं मिंबर पे किसी के काम आ जाए, मैं अर्ज कर रहा हूँ। क्लास हो रहा था, जब मैं सलवात पढ़ा मुझे देखे अल्लाहुम्मा सल्लल्लाह कहे और जैसे क्लास लूँ फिर वो चैटिंग। और पूरी रिकॉर्डिंग में जब उन्होंने मुझे बताया अपने महबूबा की पूरी चैटिंग थी। कहाँ बैठकर? क्लास में। इंसान गिद्ध ना बने, शादी में है तो गिद्ध, मजलिस में है तो गिद्ध, रास्ते में है तो गिद्ध। गिद्ध का मिजाज क्या है? शिकार करना, शिकार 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 शिकार, वो ख्वाहिश ख्वाहिश ख्वाहिश, ये खाना खाना खाना। किसी के बाप का भी हो पेट भरे मेरा, किसी का भी पेट जले तो क्या जले, मेरा घर भरे। कोई बर्बाद हो तो हो, मेरे आबाद हो जाऊं, बस मैं। वो ख्वाहिशात वो देखता नहीं, ये अपने पेट के पीछे। वो शिकार कोई भी मिले, कहीं की भी मिले, किसी भी मजहब को लेने देना क्या है, शिकार। और ये चौथी सिफत हुस्न। अरे इतना दिया शुक्र नहीं है, फिर ब्यूटी पार्लर जाएंगे, वहां जाएंगे, वो क्रीम लाएंगे, मरे जा रहे हैं। हुस्न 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 हुस्न, तबाही कुछ नहीं। मजलिस में गए तो सच के, वहां गए तो सच के, हुस्न हुस्न हुस्न। अब इब्राहिम करेंगे इत्मीनान कल्ब, ये दस्तूर दिया दुनिया को, जो इत्मीनान कल्ब चाहता है वो चार सिफतों को पहले ज़िबा करे, पहले ख्वाहिशात को ज़िबा करे, फिर रोजे रोटी को ज़िबा करे, फिर शिकार करने की सिफत को ज़िबा करे, फिर अपने को जो बहुत समझते उसे ज़िबा करे, फिर देखे जिंदगी मुतमईन हो जाती है। सलवात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारगाह में। अजी तो इसको यही छोड़ता हूँ, बकिया गुफ्तगू हयात रही तो कल फिर इसी को आगे बढ़ाऊंगा, लेकिन किसी दूसरे जाविये से इंशाल्लाह। कुरान की बेमिसाल एक दो आयतें पढ़ के कल गुफ्तगू हमारी आखिर रहेगी। दुआ है खुदा से, बुजुर्गों ने हमें यहाँ तक लाके पहुँचाया, बहुत बड़ा कमाल किया। पाकीज़ा ज़माना था, बड़े सुकून से वो ले आए, उन्हें इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ी और हमें इनसे ज़्यादा मेहनत करना है। वजह, उनकी गलियां पाक थी, उनका ज़माना पाक था, उनके हाथ पाक थे, उनके जेब पाक थे, छोटे से झोपड़ियों में सुकून था। लेकिन आज इमारतों में इमारतें, कोई चीज़ की कमी नहीं है, कुछ भी नहीं है। पुराने ज़माने की एक कोड़ी भी इस ज़माने में दिखने में नहीं आती है। हमें बहुत वर्क करना है, दो आँखों से नहीं, पूरे पूरे बॉडी के साथ हमें वर्क करना है। वरना जितना इखलास बड़ों से हमें यहाँ तक मिला ना, वो उनके आज़ादारी का या हुसैन था जो आज मातम कर रहे हैं, वो उनका इखलास था जो आज मुखलिसों के मजलिस में बैठे हुए हैं। अगर हम थोड़ा सा अपने आप को सेफ अगर नहीं करेंगे तो शायद आने वाले ज़माने में हमारे बच्चे हमारे हाथों में नहीं होंगे। ये कहना पड़ेगा पता नहीं कौन सी गुनाहों की सज़ा है। अपने आप को नेक और मुत्तकी बनाइए। जिहाद नफ्स उनके ज़माने में इतना करने की ज़रूरत नहीं थी और ऐसे हालात नहीं थे। जिहाद नफ्स असल में अगर पूछा जाए इस दौरे जदीद में समझ में आता है। जिहाद नफ्स का मैटर समझना मुश्किल था आज के पहले, इसलिए कि पाकीज़ा लोग, पाकीज़ा ग़िज़ा, किसी का खाना पसंद नहीं करते। मुद्दतों अमानतें घर में रह जाती थी। बुराना मानिए मिंबर ये बुजुर्ग हैं पूछना बैठ करके, लेकिन आज अमानत, अरे बाद में देख लिया जाएगा, अमानत में खयानत, क्या से क्या हो जाता है, झूठ बोल देते हैं, खा जाते हैं, हाँ, धोखा देने के लिए इधर से पटाया उधर से पटाया,
किसी की गाड़ी देखे शिकार, समझ रहे मेरी जितनी बातें, मैं माशरा मेरे अंदर है, कभी किसी को बेवकूफ ना बनाया जाए, अमीर बन के किसी की जिंदगी तबाह ना किया जाए, जिस हैसियत में हो अपनी हैसियत को पेश करके सच्चाई से अपनी जिंदगी को लाया जाए बनाया जाए। खैर अल मख्तसर आज़ादारों, ज़रूरत है कि हम अपने आप के साथ ज़्यादा हमारे साथ नफ्स का जिहाद ज़रूरी है, इसलिए कि अब गली के साथ गली में गुजर के जिहाद नफ्स नहीं है, अब तो मोबाइल को रख के जिहाद नफ्स चाहिए, अब गली में जा के जिहाद नफ्स नहीं। वो जो मोबाइल हमारे साथ है, बहुत बड़ा नफ्स के साथ जिहाद करना पड़ रहा है इस मोबाइल को लिए हुए, ये एक नंगी गली है हमारे साथ। हाँ कल शायद एक आध बात कुछ कह जाऊँ, बस आज़ादारों खुदा सलामत रखे, जिस कैफियत के साथ आपने सुना ये मौजू पर आदमी थक जाते, पसीने आते, पढ़ने वाले को भी और सुनने वालों को भी, बोले किसको बिठा दिया। शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस हार्ट, वरना मौजूद बेहिसाब हैं खुश करने वाले, लेकिन मैंने सोचा जिस ट्रैक पे मैं चल रहा हूँ उसी को बाकी रखूँ, इसलिए कि इज्जत उसकी बारगाह से मिलती है, तलाश ना करे आदमी कि मैं लोगों को खुश कर दूँ, मैं अपना नाम पैदा कर लूँ, ये सब में कुछ नहीं रखा है। बड़े बड़े चले गए, ताजमहल बनाने वाले भी चले गए, चार मीनार वाले भी चले गए, सब चले गए, कोई रहने के लिए नहीं आया है। अच्छे से दस्तूर ज़िंदगी का छोड़ के जाइए, और अपनी ज़िंदगी बच्चों के खातिर, नमाज भी औलाद के खातिर समझ के पढ़ो कि मैं मुत्तकी बनूं ताकि नस्ल में तकवा जाए, मैं सच्चा बनूं ताकि मेरे नस्ल में सच्चाई आए, वरना हम जितने ख़राब होते जाएंगे औलाद भी। फमैया मल मिसखाल हज़रत खैर अरा, ये नहीं हो सकता कि एक जालिम के यहाँ बहुत मजलूम औलाद आ जाए, हरकतें खून के असर में वो बच्चे पैदा होंगे। आज़ादारों आज जो कुछ भी हम आज़ादारी में हैं, हम या हुसैन कहते हैं या रोते हैं, ये माँ बाप का इखलास था, उनकी सच्चाई थी कि आज हमारे दिल रोने पे मजबूर हैं। क्यों ना रोएं, इसलिए कि हुसैन है ही ऐसा मजलूम कि जिसने खुद कहा मुझे रुला रुला के मारा गया, हुसैन मजलूम। अच्छा आप ज़ियारत वारिसा में एक चीज़ पढ़ते हैं, वल वितरल मौतूर, कभी आपने गौर किया कि इमाम के लिए कहते हैं वितरल मौतूर, ये वितर का लफ्ज, वितर क्या चीज़ है, ये वितर आपने कभी सुना? हाँ सुना, कब? नमाज शब में, हर नमाज दो है वितर, और इमाम हुसैन के लिए क्या कहते हो, वल वितर, हुसैन करबला में मिसल एक रकात के हो गया था, जैसे वितर एक है ना उसके सानी नहीं, हुसैन अकेला मैदान में हसरत भरी निगाह से कभी अपने भाई अब्बास की तरफ देखते, अब्बास तुझसे ढारस सब कुछ था, कौन अब्बास, यकीन रखे बाबुल हवाइद उस जात का नाम है कि मदीने से जब चली है मुकद्दरात सफर में भी मुतमईन है, सफर बेचैन कर देता है इंसान को, आलम सफर, और वो भी उस जमाने का सफर, किसी भी मरहले पर बीबियां परेशान नहीं हुई, क्यों? अब्बास साथ में है। और मजीद एक रवायत ने और बीवियों को मुतमईन कर दिया था, एक हालत ने, हालत क्या थी, काफिला जाने के लिए तैयार है, बहुत रोएंगे बस एक दो बातें सुन लें, शहजादी उम्मल बनीन सैयद शहदा के पास आए, आका ए मेरे सरकार, मेरे हुसैन, मेरे वली, कब जरा सा मुझे अब्बास को ले जाना चाहती हूँ, इजाजत दे दें, लेकर रोजे रसूल पर आई, दाहिना हाथ उठा के रोजे रसूल पे रख दिया, बायां हाथ उठा के अपने सर पे रख लिया, बेटा अब्बास दाहिना हाथ कहाँ है, माँ रोजे रसूल पर, बेटा बायां कहाँ है, माँ तेरे सर पर, बेटा रोजे रसूल पर हाथ रखकर, मेरे सर पर हाथ रखकर कसम खा कि जब तक तेरे दोनों बाजू सलामत रहेंगे ज़ैनब की चादर नहीं छीनेगी, इस वसीयत ने बीबियों को इत्मीनान बख्शा था कि जिसकी माँ ने मजीद इतनी बड़ी वसीयत कर ली हो, और किसमें जुर्रत है कि अब्बास के हाथ। लेकिन आज़ादारों ने मजलूम में करबला कि जब अब्बास वक्त रुख्सत आखिर के लिए आए और गए, और जब अलम आया तो बीबियों ने क्या फरियाद की, अब्बास अब हम यकीन कर गए कि चादरें बाकी।